अपने घर के लिए सोचो। मैं तो कहता हूं लिख देना चाहिए, लेकिन जितनी जगह नहीं होती फ्लैटों में, इसलिए हम लिख नहीं पाते। लेकिन फ्लैट के आगे नहीं लिखते हो, दिल पे लिख दो, द हेड ऑफ दिस हाउस इज कृष्ण, द हेड ऑफ दिस फैमिली इज कृष्ण, द ऑनर ऑफ दिस हाउस इज कृष्ण।